भटियारा हो या बावर्ची, आप जब ये बिरयानी बनाने वाले हैं ना तो आप सबको फेल कर देंगे। ये बहुत ही मज़ेदार खुशबूदार सी बिरयानी की रेसिपी जो बड़ी ही आसानी से बन जाती है, तो बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप इसे बनाएं दावत पे या फिर किसी भी ख़ास मौके पर या फिर अपनी फैमिली के लिए, और देखें कि कितनी ज़बरदस्त बिरयानी ये बनकर तैयार हुई है। आप इस रेसिपी को जब ट्राई करें तो अपना फीडबैक ज़रूर दें। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है चिकन, जो कि हमने वॉश करके अच्छी तरह से रख लिया है, और उसका तरीका आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन